बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई एम तैमूर परदेसी। तैमूरacademy.com की जन्म से एक और न्यू वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज इंशाल्लाह इस वीडियो में मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि आप लोग अपनी USB को किस तरह ठीक कर सकते हैं। जो आपकी USB ख़राब हो जाती है, आप लोग समझते हैं कि ये अब किसी काबिल नहीं रही और आप लोग उसको फेंक देते हैं, तो वो भी ठीक हो जाती है। वो इंशाल्लाह इस वीडियो में आप लोगों को डिटेल से बताऊंगा कि वो जो USB है वो किस तरह ठीक की जाती है। बहुत से लोगों को मैंने देखा है कि उनके पास शॉर्टकट वायरस का मसला आता है। उसके बाद जब वो USB लगाते हैं तो वहाँ पे पहले लिखा जाता है कि पहले यू नीड टू मस्ट, इसको आप जो है वो फॉर्मेट करें, उसके बाद यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद इसी तरह आपकी USB फॉर्मेट नहीं होती और उसमें से डाटा जो है वो फॉर्मेट हो जाता है। वो इंशाल्लाह तमाम ट्यूटोरियल मैं 2-3 USB की ट्यूटोरियल बनाऊंगा। सबसे पहले इस वीडियो में आप लोगों को ये बताऊंगा कि आप लोग जो है वो किस तरह अपनी USB करप्ट, जो आपका मेमोरी कार्ड है, USB है, उसके बाद और एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव है, इंटरनल हार्ड ड्राइव है, उन तमाम को किस तरह ठीक कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं यहाँ से। सबसे पहले तो मैं अपने माई कंप्यूटर में आऊँगा। यहाँ पे मैंने एक USB ड्राइव लगा रखी है। अगर इस पे मैं डबल क्लिक करता हूँ ओपन करने के लिए, तो यहाँ पे देखते हैं ये हमें क्या ऑप्शन देता है। इसमें मैंने डबल क्लिक किया और यहाँ पे ये देखें नॉट एक्सेसिबल, ठीक है, करप्ट, और यहाँ पे अनरीडेबल का ऑप्शन आ गया कि ये आपकी ड्राइव जो है वो एक्सेसिबल आप नहीं कर सकते, ना ही ये रीडेबल है। हालांकि यहाँ से मैं माई कंप्यूटर पे राइट क्लिक करके मैनेज में जाऊँ तो आप लोगों को दिखाता हूँ। डिस्क मैनेजमेंट में ये शो हो रही है और यहाँ से ये कह रहा है कि आप इसको रीड भी नहीं कर सकते और एक्सेस भी नहीं कर सकते। तो इसी एरर को हम इंशाल्लाह इस वीडियो में फिक्स करेंगे कि किस तरह आप अपनी USB को ठीक कर सकते हैं। मेमोरी कार्ड है या आपकी हार्ड ड्राइव है, एक्सटर्नल हो सकती है, इंटरनल हो सकती है। तो यहाँ पे ये देखें मेरे पास हार्ड डिस्क एक ऊपर लगी है, उसके बाद 80 GB के नीचे है और ये हमारी USB ड्राइव है। यहाँ पे ये देखें 7.36 GB, तकरीबन 8 GB की USB है। यहाँ पे ये देखें सब कुछ दिखा रहा है, लेकिन वहाँ से वो एक्सेस नहीं कर रहा। तो इसको किस तरह ठीक करना है हमने, बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान। सबसे पहले आप अपने कीबोर्ड से Windows+R का बटन दबाएं। उसके बाद यहाँ पे रन ओपन हो जाएगा। रन ओपन होने के बाद यहाँ पे आप टाइप करें CMD। इसका मतलब है कमांड प्रॉम्प्ट। अगर यहाँ से आप ओपन नहीं करना चाहते तो स्टार्ट में आ जाएं। यहाँ पे आप लिखें कमांड प्रॉम्प्ट, ये देखें ये आ गया। इस पे राइट क्लिक करें और यहाँ से रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर लें और यहाँ से यस। अब जब आपके पास कमांड प्रॉम्प्ट ओपन हो जाएगा, इसमें कुछ कमांड टाइप करनी है। मैं इन कमांड्स को जो है वो डिस्क्रिप्शन में जो है वो लिख दूंगा और वीडियो को भी मैं क्लोज करूंगा ताकि आप लोगों को एक एक चीज जो है वो क्लियर नजर आए। सबसे पहले तो आपने यहाँ पे जो कमांड टाइप करनी है वो है डिस्क पार्ट, PART। उसके बाद इंटर कर देना। यहाँ पे ये देखें इस तरह आएगा माइक्रोसॉफ्ट डिस्क और ये वो। दोबारा मैं यहाँ पे आता हूँ, ये कमांड जो फुल आ जाएगी। उसके बाद डिस्क पार्ट आएगा। इसके बाद आपने लिखना है लिस्ट डिस्क के, डिस्क की लिस्ट देखने के लिए कितनी डिस्कें इस टाइम लगी हुई हैं। यहाँ पे ये देखें आपके पास पहली जो है ये 500 GB की मेरे पास लगी है। उसके बाद ये दूसरी जो है ये 80 GB की है और यहाँ पे ये देखें ये तीसरी जो हमारी डिस्क 2 के नाम से ये हमारी USB है। तो यहाँ पे हम जो आप कमांड टाइप करेंगे वो होगी सिलेक्ट डिस्क, SELECT, सिलेक्ट DISK डिस्क। उसके बाद आपने नाम लिखना है। अब ये 2 है तो यहाँ पे 2 लिख के इंटर कर देना है। अब उसने कहा है कि ये देखें डिस्क 2 इज नाउ दी सिलेक्टेड, कि आपकी डिस्क 2 को मैंने सिलेक्ट कर लिया है। अब इसके अंदर हमने क्या करना है, सबसे पहले तो हम इसको क्लीन करेंगे। इसके अंदर जो वायरस वगैरह है हमें पता नहीं है कि वो किस तरह आ गया। असल में ज़्यादातर ये चीज़ें वायरस वगैरह उस तरह मुंतकिल होता है जब हम अपने कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर के दोस्त से हम सॉन्ग्स वगैरह लेके आते हैं, मूवीज़ वगैरह, तो दूसरे के कंप्यूटर में अगर वो
एक आम सा यूज़र है जो उसको पता नहीं है, उसने एंटीवायरस नहीं किया होता, तो मुख्तलिफ वो जो मूवीज़ की शक्ल, सॉन्ग्स की शक्ल में वायरस बहुत ज़्यादा आ जाता है, वो यूएसबी को अफेक्ट करता है और आपकी हार्ड डिस्क को भी अफेक्ट करता है, लेकिन आपको पता नहीं चलता आपकी हार्ड डिस्क में बैड सेक्टर बैक एंड पे बनते रहती हैं। वो भी इंशाल्लाह मैं आगे ये मैंने टिप्स एंड ट्रिक्स की सीरीज स्टार्ट की है, उसमें बताता जाऊंगा। बहुत से लोगों ने डिमांड की थी कि आप कोर्स बनाते हैं, आप साथ में टिप्स एंड ट्रिक्स भी स्टार्ट करें, तो इंशाल्लाह मैं आप टिप्स एंड ट्रिक्स मोबाइल की, गेम्स की और इसी तरह जो कंप्यूटर के रिलेटेड जितने अहम इशू हैं उनके मुताबिक इंशाल्लाह बनाऊंगा। उसके बाद यहाँ पे डिस्क पार्ट आपकी 2 जो है वो सिलेक्ट हो गई है, तो यहाँ पे आपने कमांड टाइप करनी है, क्लीन CLEAN, क्लीन टाइप करेंगे और इंटर कर देंगे। उसके बाद कुछ देर आपको वेट करना पड़ेगा। यहाँ से ये देखें उसने कहा है कि आपकी जो डिस्क है वो क्लीन हो चुकी है। उसके बाद हमने क्या करना है कि यहाँ पे पार्टीशन जो है वो क्रिएट करनी है, प्राइमरी पार्टीशन। तो यहाँ पे हम कमांड टाइप करेंगे क्रिएट CREAT, क्रिएट पार्टीशन PARTITION और प्राइमरी PRIMARY, और उसके बाद हम इंटर कर देंगे। ठीक है, ये हो गया। यहाँ पे उसने कहा है कि आप क्या करना चाहते हैं, आपकी पार्टीशन जो है वो उसने क्रिएट कर दी है। अब इसके बाद हम पार्टीशन जो हमारी क्रिएट हो चुकी है हमने उसको करना है फॉर्मेट, ताकि हम फॉर्मेट करें, उसके बाद उसको हम अपने यूज़ में इस्तेमाल में ला सकें। उसके बाद यहाँ पे आप कमांड टाइप करेंगे फॉर्मेट FORMAT, फॉर्मेट, स्पेस आपने दे लेनी है। उसके बाद FS फाइल सिस्टम कौन सा है, उसके बाद यहाँ पे इज इक्वल टू ये, और यहाँ पे आपने लिखना है FAT32। NTFS में भी कर सकते हैं, लेकिन आप लोग नोट करें, अगर आप NTFS में करते हैं तो आपकी जो हार्ड डिस्क या USB ड्राइव पूरी स्पेस शो नहीं कराता। फैट से जब आप करेंगे तो पूरी स्पेस शो कराएगा। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों ने इंटर प्रेस कर देना है। यहाँ पे ये देखिए अब 100 तक ये जो है आपकी पूरी जो है USB उसको फॉर्मेट करेगा। उसके बाद ये हमारे सामने आपकी जो USB है, मेमोरी कार्ड है, एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव है, कोई भी चीज़ है जो करप्ट हो चुकी है, जो आप लोगों ने फेंक दी हुई है एक साइड पे कि यार ये ठीक नहीं हो सकती, तो वो भी ठीक हो जाती है। मैं तकरीबन 7-8 किस्म की दोस्तों से USB जो है वो इकट्ठी करके लाया हूँ, जिनमें मुख्तलिफ वायरस हैं और मुख्तलिफ प्रॉब्लम है। इंशाल्लाह आप लोगों के सामने वो मैं तमाम हल करूँगा, आप लोगों को पता चल जाएगा। अब ये तकरीबन 100% तक होगी, तो मुझे लगता है कि क्योंकि वीडियो को पॉज करना पड़ेगा, अगर वीडियो चलती रही तो आप भी बोर हो जाएंगे कि इतनी लंबी वीडियो। तो यहाँ पे मैं वीडियो को पॉज करता हूँ, जब ये 100 पे हो जाएगी तो उसके बाद हमने नेक्स्ट स्टेप क्या करना है वो इंशाल्लाह हम देखते हैं। ये तकरीबन 95% हो चुकी है। मैं आप लोगों को इसलिए पहले ऑन किया कि आप लोग ये ना कहें कि ये तैमूर भाई ने पहले किया हुआ था, क्योंकि बहुत से लोग होते हैं उनका काम होता है कि सिर्फ कोई ना कोई चीज़ ढूंढना कि यार इस बंदे की खामी ढूंढे, हम इसको नीचा दिखाएं। तो ऐसी बात नहीं, मैं आप लोगों के सामने जो काम करता हूँ मेरी कोशिश होती है कि एक तो प्रैक्टिकल हो और लाइव हो, ताकि लोगों को समझ लगे। थ्योरी से कोई फ़ायदा नहीं होता, मैं आप लोगों को ये बता दूं, थ्योरी सिर्फ नॉलेज के लिए होती है जब तक आप प्रैक्टिकल किसी चीज़ का खुद नहीं करेंगे। खुद करें, तजर्बा करें, कोई बात नहीं, 1 दफ़ा फेल होंगे, 2 दफ़ा फेल, 10 दफ़ा फेल, लेकिन 11वीं दफ़ा आप कामयाब होंगे। आप नई चीज़ इजाद करेंगे, नया तरीका आपको पता चल जाएगा इंशाल्लाह। हमेशा कोई भी चीज़ अच्छी लगे उसको शेयर करें, उसको लाइक करें, ये नहीं मेरी नहीं किसी भी चीज़। अल्लाह का शुक्र है मैं आज तक जितने बहुत से ट्यूटोरियल डेली देखता हूँ, डेली बेसिस पे मैं लाइक भी करता हूँ और शेयर भी करता हूँ। वो गोरों के ट्यूटोरियल होते हैं, वो यहाँ पे मैं दूसरी आईडीज़ पे अपनी उसी कंट्री से रिलेटेड जो है वहाँ पे ग्रुपों में जाके शेयर करता हूँ और लाइक करता हूँ। ये तकरीबन ये देखें 100% कंप्लीट हो चुकी, और ये देखें ऑटो प्ले का ऑप्शन आ गया कि ये आपकी जो USB ड्राइव है उसको ओपन कर लें। तो देखें बिल्कुल उसने फॉर्मेट करके इसको हमारे सामने ओपन कर दिया। अब इसके बाद आप और भी कमांड लगा सकते हैं यहाँ पे, इसको असाइन, अगर आप कोई यहाँ पे ये J है तो आप कोई और वॉल्यूम देना चाहें तो असाइन करके वो भी दे सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं वो नहीं दूंगा, मैं इसको क्लोज करूंगा। और उसके बाद अब इसको ओपन करते हैं, ओपन फोल्डर। ये देखें ये हमारी USB है, और ये देखें
7 तकरीबन 34 GB। यहाँ पे राइट क्लिक करके इसकी प्रॉपर्टीज़ में आ जाए तो ये देखें, आपको दिखाता हूँ मैं। पहले ये शो नहीं हो रही थी, आप लोगों के सामने मैंने किया था सब कुछ, फिर मैंने इसको क्लियर किया, ये देखें अब 0 है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।